यार क्या कर रहे हैं हम? अब इसमें डालना है कॉपर सल्फेट। क्या है ये? कॉपर सल्फेट का कलर क्या है? नहीं। अब HCl के साथ कॉपर का कुछ रिएक्शन होना चाहिए। ये कॉपर है? होना चाहिए। देखते हैं होगा कि नहीं, हमें तो नहीं पता होता है। नहीं हो रहा, नहीं हो रहा, नहीं हो रहा। अरे हो जा। शेप चेंज हो रहा है। क्या हो रहा है? कलर चेंज हो रहा है, शेप चेंज हो रहा है। नीचे कुछ पार्टिकल कुछ गैस दिख रही है। जो गैस दिख रही है दैट गैस इज हाइड्रोजन। पॉप करके बर्न होता है कि नहीं? शांत रहो सारे। पीछे ले